आप है खांसी से परेशान, तो इसके लिए मैं आपको एक सिंपल सा नुस्खा बताता हूँ, जिसमें आप 1 तोला काली मिर्च लें, 2 तोला पीपल लें व 4 तोला अनार के पत्ते लें। इन सभी को कूट पीस के 8 तोला गुड़ में मिला लें व आधा तोला इसी में जवाखार को मिला लें व इनकी मटर के दाने जैसी गोली बनाकर सुबह शाम गर्म पानी से लें। तो इसमें किसी भी प्रकार की खांसी हो उसमें आराम मिलेगा।